तो आज ब्रदर हम आपको बताने वाले हैं MI6A में रिंगर की परेशानी है तो क्या करें। ये सिम स्लॉट हैं, सिम स्लॉटों को बाहर निकाल लें सबसे पहले, क्योंकि हमें फिर कवर्ड खोलना है इसका। तो भाई ज़्यादातर क्या होता है, रिंगर या तो बहुत कम आवाज़ हो जाती है रिंगर के अंदर, या फिर बिल्कुल ही नहीं आ पाती। तो क्या है, सुनाई कम देता है हमें। तो सबसे पहले कवर निकाल लें। एक इसके अंदर फिंगर होता है, फिंगर को भी आप बड़े ही सावधानी से निकालना पड़ेगा, क्योंकि अगर पत्ता थोड़ा भी क्रैक हुआ तो पूरा आपका फिंगर ख़राब हो जाएगा। तो इस चीज़ में सावधानी बरतें हैं। तो भाई हमने अपना MI6 का बैक पैनल निकाल दिया है। अब इसके जो स्क्रू हैं उनको, नीचे वाले स्क्रू हैं उनको खोलेंगे, क्योंकि हमें नीचे वाले सर्किट पे काम करना है, क्योंकि नीचे ही हमारा रिंगर दिया होता है। हमें ऊपर से कोई भी वर्क नहीं करना है। जो 4-5 पेज दिए हुए हैं उन्हें आसानी से खोल लें। और ये हमारा भाई रिंगर निकल के आपके सामने आ गया है। तो मैं अभी आपको रिंगर चेंज करके दिखा देता हूँ। तो भाई मैं एक बार आपको चेक भी करा देता हूँ मास्टर मीटर के द्वारा कि हमारा रिंगर ही ख़राब है या फिर और भी कोई परेशानी भी हो सकती है। तो भाई यहाँ पे तो बस रिंगर ही ख़राब लग रहा है मुझे, क्योंकि मोबाइल की सप्लाई तो यहाँ पे रीडिंग शो करा रही है। तो भाई वीडियो को पूरा देखते रहें। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर लें, और भाई कुछ लोग नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लें भाई। तो भाई यहाँ पे रीडिंग हमारी मोबाइल से आ रही हैं, बट हमारा स्पीकर यहाँ पे कोई भी रीडिंग नहीं दे रहा है। तो क्या है, हमें स्पीकर रिंगर है वही चेंज करना पड़ेगा हमें। तो कुछ ज़्यादा नहीं है, बस हमें कोई टांगे वगैरह लगाने नहीं है, इस पर सोल्डिंग करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। जैसे निकाला और उसी में फिक्स करना है हमें नया रिंगर, और हमारा रिंगर तुरंत ही काम करना लग जाएगा। तो ये हमारा रिंगर है भाई। तो ये पुराना रिंगर हमने निकाल दिया है। ये नया रिंगर लगा के मैं अभी आपको चेक भी करा देता हूँ कि इसमें नया रिंगर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो भाइयों वीडियो लाइक कर लें। तो मैं अभी इसमें लगा देता हूँ। ये हमारी लग गई रिंगर डिब्बी। तो भाई इसके लॉक की मुझे पता नहीं है, मैं अभी लॉक जिसका मोबाइल है उस पर खुलवा लेता हूँ। तो भाई ये देखिए आपको